لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا، مولانا ومولى ثقلين، جد الحسن والحسين، أبي القاسم مصطفى محمد، اللهم صل على محمد وعلى أهل بيت الطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، اللهم صل على محمد. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المعصوم عليه الصلاة والسلام: بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة. حضرات گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی خدمت اقدس میں ہم پھر سے حاضر ہیں معصوم علیہ الصلاۃ والسلام کی ماہ مبارک رمضان کی نویں روز کی دعا اور نویں تاریخ کی دعا کے ساتھ، جو ہم سب کو اللہ کی ذات کی طرف متوجہ ہونے کے لیے رہنمائی کر رہی ہے، اور یہ دعا رحمت پروردگار کے سلسلے میں ہم سب کو کیا ہماری ذمہ داری بنتی ہے اس سلسلے میں ہمیں آگاہ کرتی ہے. پہلا ہی فقرہ اس دعا کا یہ ہے: اللہم اجعل لی فیہ نصیبا من رحمتک الواسعہ. میرے اللہ، میرے خدا، ہمارے نصیب میں اپنی رحمت واسعہ کو شامل فرما. پروردگارہ، اس روز میں اپنی رحمت واسعہ، یعنی وہ رحمت کی جو پھیلی ہوئی ہے، وہ رحمت کی جو گستردہ ہے، وہ رحمت کی جو تیری ہر مخلوق تک پہنچی ہوئی ہے، اسے مجھے نصیب فرما. رحمت پروردگار مخلوق کے ہر ذرے تک ہے، کوئی ایسا نہیں کہ جس تک رحمت پروردگار نہ پہنچتی ہو. ہر کسی تک رحمت پروردگار پہنچتی ہے. لیکن رحمت عام اور رحمت خاص میں فرق ہے. ایک عمومی رحمت خدا کی جو سب تک پہنچتی ہے اور لا محالہ پہنچنا اسے، چونکہ بندہ جو ہے اپنی بندگی سے نافرمانی کر جائے لیکن خدا جو ہے وہ اپنی خدائی کو نہیں بھول سکتا ہے. کبریا جو ہے وہ اپنی کبریائی کو فراموش نہیں کرتا ہے. بندے جو ہے وہ کیا ہے، اس کے مخالف ہو جائیں، اس کے نافرمان ہو جائیں، مگر کیا ہے، خدا بندوں سے اپنے رحم و کرم کو جدا نہیں کرتا ہے. البتہ رحمت پروردگار کے حصول کے لیے بھی بہت سارے ذرائع ہیں، جن میں ایک ذریعہ تو یہ ہے کہ جس کے ذریعے سے بآسانی جس سے بآسانی جو ہے وہ اللہ کی رحمت اپنے نصیب میں لکھی جا سکتی ہے، اپنے نصیب میں کی جا سکتی ہے. روایات میں بھی موجود ہے، مولا امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلم علیہ نے اپنے شاگرد اور صحابی سے فرمایا، یہ بات مشہور بھی ہے کہ رحم کرو تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے، تم دوسروں کے اوپر رحم کرو تاکہ تمہارے اوپر بھی رحم کیا جائے. جو ہمارے نیچے ہیں، جب تک ہم اپنے ماتحت پر رحم نہیں کریں گے، اس وقت تک خدا بھی ہمارے اوپر رحم نہیں کرے گا.
ये एक निजाम भी है कि अगर जो है वो तवानाई रखने वाला, कुदरत व ताकत रखने वाला एक ऐसा इंसान के जिसके बस में है किसी पर रहम करना, जिसके पास मौके फराहम हैं, जिसके पास चांसेस हैं कि वो किसी के ऊपर रहम कर सकता है, बेशक अल्लाह भी उसके ऊपर रहम करेगा। लेकिन अगर वो अपने से नीचे वालों पर रहम नहीं करता है तो यकीनन अल्लाह भी उसके ऊपर रहम नहीं करेगा। एक चीज और सुन लीजिए इस सिलसिले में, ये रहम करम का जो निजाम है, बंदों का बंदों के ऊपर रहम करना, या मसलन तवानाई रखने वाले का मोहताज के ऊपर रहम करना, ताकतवर का कमजोर के ऊपर रहम करना, ठीक है, या मसलन जो है वो लोग के जो साहिब कल्ब व जिगर हैं वो दूसरे के ऊपर रहम करते हैं, वो कि जो काबिल तरहम है, काबिल रहम है, तो इसका एक बड़ा फायदा यह है कि दुनिया भर की मुश्किलात और हादसात से इंसान महफूज रह जाता है, बलाओं से, बीमारियों से, मुश्किलात और मुसीबतों से, आफात से, नाखुशगवार हालात से इंसान महफूज रह जाता है। कब? जब वो दूसरों के ऊपर रहम करेगा और दीगर चीजों से, अताब इलाही, अकाब इलाही, मसलन जलजले से, मसलन सैलाब से, मसलन जो है वो कहर खुदाबंदी से इंसान महफूज रह जाता है। कब? जबकि वो दूसरों पर रहम करता है। आज जो दुनिया के हालात बने हुए हैं, क्या ये आप इसे इस तरह से नहीं देखते हैं कि चूंकि बंदों ने जो है वो क्या है, एक दूसरे को ऊपर रहम करना शायद कम कर दिया था या खत्म कर दिया था। ताकतवर इंसान कमजोर के ऊपर क्या जुल्म करता था। हो सकता है और भी इल्लतें हों इसकी, मौजूदा हालात जिनमें हम सब जी रहे हैं, अल्लाह हम सबको महफूज रखे, हो सकता है और भी कोई इल्लत हो, लेकिन एक इल्लत यह भी हो सकती है कि चूंकि बंदों ने रहम करना छोड़ दिया है, बंदों ने जो है वो तरहम करना छोड़ दिया है, बंदों ने जो है वो क्या है, बंदों का ख्याल करना छोड़ दिया है, इसलिए जो है मुमकिन है कि ये बीमारी हमारे हिस्से में आई हो जिससे हम सब दो चार हैं। खुलासा ये है कि बहुत सारी बीमारियों से आदमी, बहुत सारी मुश्किल से, बहुत सारे हादसा से सिर्फ इसलिए बच जाता है कि वो अपने से नीचे वालों के ऊपर रहम करता है, उनके साथ तरहम करता है, उनके साथ क्या है हुस्न सलूक करता है, जुल्म नहीं करता है। अगला जुमला, वहदेनी फी है लेबराही सातिया, मेरे अल्लाह खुदाया अपनी रोशन दलाइल के जरिए से हिदायत फरमाना हमारी, अपनी रोशन दलीलों के जरिए से हमारी हिदायत फरमाना। ये एक बड़ा मसला है कि दलाइल तो मौजूद हैं लेकिन बंदा उनसे हिदायत हासिल नहीं करता है। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं कि जो बंदा जो है वो जिन्हें देख करके खुदा तक पहुंच सकता है लेकिन न उन चीजों को देखता है और न खुदा तक पहुंचता है, न उन चीजों को देखना चाहता है न खुदा तक पहुंचना चाहता है। ठीक है, मौला अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद ग्रामी है ना, मा अक्थर अल इबार व अक्ल अल इतबार, इबारतें तो बहुत हैं लेकिन इन इबरतों से सबक हासिल करने वाले लोग कम हैं। बेशक इबरतें बहुत हैं, दलीलें बहुत हैं, लेकिन दलीलों से सीखने वाले लोग कम हैं। सच्चे और अच्छे राह को तलाश करने वाले लोग कम हैं दलीलों से।
इबरतें बेशक बहुत हैं, लेकिन इबरतों से सबक लेने वाले लोग वाकई कम हैं। सब सारी दलीलें रोशन है खुदा तक पहुंचने के लिए। इस सिलसिले में जो बेहतरीन दलील है और बेहतरीन चीज है हमें खुदा तक पहुंचने के लिए, वैसे बहुत सारी चीज, लेकिन सबसे वाज़े और रोशन अगर कोई चीज है तो वो है अल्लाह को, उसकी वहदानियत को समझने के लिए। एक मुफस्सल हदीस है, मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के एक सहाबी हैं जनाब मुफज्जल, उन्होंने इमाम से सवाल किया कि आप हमें तौहीद के बारे में बताएं। तो इमाम ने जो है वो मुफस्सल तरीके से जनाब मुफज्जल को तौहीद के सिलसिले में जवाब दिया। और तौहीद के सिलसिले में इतनी मुफस्सल गुफ्तगू इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की जनाब मुफज्जल से, वो जनाब मुफज्जल के ही नाम से मंसूब हो गए, तौहीद मुफज्जल के नाम से। हम अपने नाज़रीन और सामईन से दरख्वास्त करेंगे कि अगर फरहम हो सके तो एक बार तौहीद मुफज्जल का मुतालिया ज़रूर करें, या इसके सिलसिले में तलाश व कोशिश ज़रूर करेंगे तौहीद मुफज्जल में क्या है। इंशाल्लाह अगर ज़िंदगी ने वफा की और हालात साजगार रहे, बेहतर रहे, तो हम आपकी खिदमत में तौहीद मुफज्जल के उनवान से गुफ्तगू करेंगे, ताकि हम वाकई तौर पर अपने खुदा की वहदानियत के सिलसिले में क्या है आशना हो सकें, अपने खुदा के बारे में जान सकें जो हमें जानना चाहिए। वो सारी चीज़ें जो खुदा तक रहनुमाई कर सकती हैं, उनमें क्या है बेहतरीन चीज़ है तौहीद मुफज्जल। लिहाजा वाकई खुदा को पहचानना है, समझना है, तो एक बार जो ज़रूर तौहीद मुफज्जल का मुतालिया फरमाएं, देखें, पढ़ें, उलमा से दरियाफ्त करें। अगला जुमला है, इरशाद फरमाते हैं मासूम अलैहिस्सलाम, वखुज़ बिनासियति इला मरज़ातिकल जामिआ, और ऐ मेरे अल्लाह हमारी पेशानी पकड़ करके हमें अपनी मर्जी की तरफ ले चल। हमारे खुदा हमारी पेशानी पकड़ करके हमें अपनी मर्जी की तरफ ले चल, और तू पूरी तरीके से कामिलन 100% 100% तू हमसे राजी हो जा। इस जुमले की गहराई समझ रहे हैं आप? माबूद खुज़ बिनासियती, हमारी पेशानी पकड़ ले, और पेशानी पकड़ करके जो है तू अपने जो है वो इला मरदाते कल जामिया, तो हमें अपनी मुकम्मल मर्जी की तरफ ले जाए। इस जुमले की गहराई ये है कि गोया मासूम अलैहिस्सलाम खुद को अल्लाह की बारगाह में पूरी तरीके से तस्लीम कर रहे हैं, सरेंडर कर रहे हैं कि माबूद तू जिस तरह से चाहे जो है वो अपनी बारगाह में हमको ले जा। ये पेशानी पकड़ के ले जाने का मतलब ये है, दुआ करने का मतलब ये है कि माबूद हमें तू जो है वो अपनी बारगाह में पूरे अख्तियार के साथ खींच के ले जा, और तू हमसे 100% 100% जो है वो तू हमसे राजी हो जा। यकीनन मासूम अलैहिस्सलाम से अगर अल्लाह राजी नहीं होगा तो किससे राजी होगा? ये हमें और आपको सबक है कि हमें खुदा से किस तरह से दुआ करनी चाहिए, हमें खुदा से किस तरह अपने मुतालबे करने चाहिए, हमें खुदा की बारगाह में किस तरह से अपने मुद्दा को क्या है पेश करना चाहिए, किस तरह से अपने दिल की बातों को हम खुदा की बारगाह तक पहुँचाएँ, किस तरह से हम अपनी जो है वो क्या है ज़बान को अल्लाह की बारगाह में खोलें और क्या कहें। ठीक है महबूद, हमारी पेशानी पकड़ के तो जो है क्या है अपनी बारगाह में ले चल, और मुकम्मल रिजायत जो है वो हमें दे दे से। रवायात में रजायत खुदाबंदी के सिलसिले में बहुत सारी बातें हैं, और शायद 2-3 जलसे पहले पिछले हफ्ते जो वीडियो हमारे आए थे उसमें कहीं पर
एक फकरा था रिजायत परवरदिगार से मुतल्लिक, वहाँ पर ज़रा गुफ्तगू हमने की थी। और जो मजालिस का सिलसिला हमारे यहाँ सुबह में चल रहा है इसी तरीके से, उसमें मुसलसल गुफ्तगू हो रही है रिजायत परवरदिगार के लिए। बहुत सारी रिवायतें मौजूद हैं, बहुत सारे वसाइल मौजूद हैं कि अल्लाह को कैसे राज़ी किया जा सकता है, अल्लाह को कैसे खुश किया जा सकता है, अल्लाह की मर्ज़ी कैसे हासिल की जा सकती है। एक रास्ता और आज आपके खिदमत में अर्ज़ करते हैं, चूँकि मर्ज़ी परवरदिगार की गुफ्तगू इमाम मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाई है, वो क्या है? बेहतरीन रास्ता है और अहम तरीन रास्ता है खुदा की रजायत के लिए। खुदा की रजायत के लिए सबसे बेहतरीन रास्ता यह है कि खुदा को राज़ी करने, गौर से सुनिए, खुदा को राज़ी करने से पहले खुदा के बंदों को राजी किया जाए। अल्लाह को राजी करने से पहले अल्लाह के बंदों को राजी किया जाए। वो बंदे के जो हमसे नाराज हैं, वो बंदे के जो हमसे खफा हैं, वो बंदे के जो हमसे नाराहत हैं, किस बिना पर? हमने उनके बारे में वो बातें कही जो उनमें मौजूद नहीं थी, हमने उनकी गीबत की, हमने उनकी बुराइयां की, हमने उनको लानतान किया, हमने उनको जो है मसलन बुरा भला कहा, है ना, हमने उन पर इल्ज़ाम लगा दिया, हमने उन पर नऊज़ु बिल्लाह बहतान लगा दिया, तोहमतें थोप दी, जो बातें उनकी नहीं थी वो बातें उनसे मंसूब कर दी, मसखरा उड़ा दिया, आपके जबान फिरकी ले लिया मसलन, तोहीन कर दी नऊज़ु बिल्लाह, बेआबरूई कर दी उसकी। तो अगर कोई शख्स चाहता है कि साहब जो है वो अल्लाह की मर्जी हासिल हो जाए, तो अल्लाह भी कहता है कि पहले जो है वो क्या है, हमारे इस बंदे को राजी करो जो तुम्हारी हरकत से क्या है नाराज हुआ है। जब तक ये बंदा राजी नहीं होगा, खुदा ये कहता है कि हम भी राजी नहीं होने वाले। इस सिलसिले में रवायात मौजूद है, जब हुकूक की बात आती है तब भी ये कहा जाता है कि हुकूक परवरदिगार से पहले जो है वो हुकूक इबाद को आप जो है वो क्या है अदा कीजिए, बंदों के हकूक को पहले अदा कीजिए फिर खुदा के हकूक को। इसलिए कि जब तक बंदों के हकूक अदा ना हो जाएंगे, खुदा के हकूक अदा करने का मतलब नहीं है, वो अदा भी नहीं हो सकते। बस इसी तरह जब तक बंदे राजी ना हो जाएं, खुदा भी राजी नहीं हो सकता है। खुदा की रजायत के लिए बंदों का राजी रखना और राजी करना जरूरी है। अब एक बात और यहां पे सुन लीजिए, हमारे बयान में तो नहीं थी मगर आ गई जहन में, तो सुन लीजिए। जिस तरह से खुदा की रजायत से पहले बंदे की रजायत जरूरी है, इसी तरीके से एक मसला और भी है। हमारे यहां साहब जो है वो क्या है, कोई किसी के साथ मसलन हुस्न सलूक करे, कोई अच्छा अमल अंजाम दे दे, कोई अच्छा काम कर दे, कोई किसी की मसलन मुश्किल आसान कर दे, या मसलन कोई एक छोटा मोटा काम कर दे, गिलास पानी भी पिला दे, तो बंदा शुक्रिया कहता है। सामने वाला कहता है अरे साहब शुक्रिया ना कहिए, शर्मिंदा ना करिए, क्या है शुक्रिया, और दोस्ती में और मसलन जो है वो इतनी नज़दीकी में और इतनी बेतकल्लुफ़ी में शुक्रिया क्या मतलब शुक्रिया ना करिए। लेकिन इस सिलसिले में भी रवायत मौजूद है, हदीस मुबारक इरशाद फरमाती है कि मन लम यशकुर المخلوق لم يشكر الخالق, जो मखलूक का शुक्रिया अदा नहीं कर सकता वो मालिक का भी खालिक का भी शुक्रिया अदा नहीं कर सकता। लिहाजा ये बात साफ है कि अगर अल्लाह का शुक्रिया अदा करना है तो पहले बंदों का शुक्रिया भी अदा करना होगा। ये ज़िमनन बात आ गई जिसलिए अर्ज़ कर दिया। लिहाजा जो है वो अगर किसी के अमल खैर और जो है वो नेकी के अवज़ में आप शुक्रिया नहीं कहते तो शुक्रिया कहें, और अगर आपकी जो है वो की हुई नेकी के अवज़ में कोई शुक्रिया कहता है, आपका शुक्र अदा करता है, तो जो है वो उसे रोकिएगा भी नहीं। इसलिए ये इसका शुक्र अदा करना या आपका शुक्र अदा करना जो है वो शुक्र खुदा के लिए क्या है, मोमिन और मददगार साबित होता है। आखिरी जुमला मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते बे मोहब्बती का या अमल अल मुश्ताकीन, ऐ मुश्ताक अफराद की आरजू, ऐ वो जो तुझे दिलो जान से चाहते हैं, वो कि जिनके दिल में
तेरा ही इश्तियाक है, तेरी ही तलब है वो के जिसे वो बंदे की जो सिर्फ तेरे ही इश्तियाक में जीते हैं, तेरी आरजू में जीते हैं, तुझ पर शेफता हैं, तुझ पर फिदा हैं। मेरे अल्लाह अपनी मोहब्बत के वसीले से क्या कर, अपनी मोहब्बत के वास्ते से हमारी इन दुआओं को कबूल कर ले। ठीक है, रहमत वासिया का तस्करा है, रजायत के लिए तस्करा है कि तू राजी हो जा, फिर रजायत जामिया का तस्करा है, मुकम्मल रजायत चाहिए अपनी बारगाह में जो है वो, तो हमारी पेशानी से पकड़ करके जो ले जा, यानी पूरी तरीके से तस्लीम हो रहे हैं, तस्लीम महज हो रहे हैं खुदा की बारगाह में। बेमहब्बत क्या या अमल अल मुश्ताकीन, है दर्जा इश्तहाक रखने वाले बंदों की आरजू तुझे तेरी मोहब्बत का वास्ता है कि हमारी इन दुआओं को कबूल फरमा ले। वो कौन लोग हैं कि जिनसे अल्लाह हद दर्जा जो है वो क्या मोहब्बत करता हो, वो अल्लाह से हद दर्जा इश्तियाक रखते हैं। खुदा का इश्तियाक कोई रसूल और आले रसूल से पूछे कि रसूल की निगाह में इश्तियाक परवरदिगार क्या शय है, आले रसूल की निगाह में परवरदिगार आलम के जात का इश्तियाक क्या मरतबा रखती है, जहां दुनिया की हर चीज से क्या है अलग होकर के सिर्फ और सिर्फ खुदा के मुश्ताक हैं। सब खफा हो जाएं, माबूद क्या है राजी रहे, सब जुदा हो जाएं, खुदा क्या है साथ रहे, सब अलग हो जाएं मगर खुदा क्या है वो साथ में रहे, सब नाराज हो जाएं मगर खुदा क्या है हर वक्त राजी रहे। बेमोहब्बती का तेरी मोहब्बत का वास्ता है, ये भी एक तालीम है मासूम अलैहिस्सलाम की दुआ के सिलसिले में, एक अंदाज है ये तरबियत का कि किस तरह से दुआ करना है अल्लाह की बारगाह में। बस ये कि जो है वो बेमोहब्बती का तेरी ही मोहब्बत का वास्ता है, मखलूकात से खुदा के अलावा कौन है जो इतनी मोहब्बत कर सकता है, यकीनन कोई नहीं है दूसरा जो मखलूकात कायनात से अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत कर सके, असल तसव्वुर नहीं है कि मखलूक कायनात से अल्लाह के अलावा कोई इतनी मोहब्बत कर सके। सबसे जो है वो क्या है, अल्लाह मोहब्बत करता है। अगर जर्रे जर्रे में आप कहते हैं खुदा है, कण कण में भगवान है, तो इसका मतलब है कि वो उसकी मोहब्बत है, उसका रहम करम है जर्रे जर्रे में, हर वजूद पर उसका जो है वो क्या है रहम करम है। दरवाकई खुदा नहीं है हर जगह, बस जो है वो जर्रे जर्रे में खुदा मौजूद नहीं है, बल्कि उसका रहम करम है, उसकी तजल्लियात हैं, उसकी नियमतें हैं, उसकी निगाह है, इनायत है, उसकी नजर करम है हर जर्रे के ऊपर। उससे ज्यादा मोहब्बत करने वाला कौन हो सकता है, यकीनन कोई नहीं। उससे ज्यादा मोहब्बत करने वाला मखलूकात कायनात से कोई दूसरा नहीं हो सकता है। सब एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, सब एक दूसरे को अजीज रखते हैं, सब एक दूसरे को चाहते हैं, दुनिया में एक से बढ़कर एक मोहब्बतें हैं, और मोहब्बतों के एक से एक करना कारनामे, एक से एक नमूने हैं मोहब्बत के। लेकिन सारी मोहब्बत में सबसे ऊपर जो मोहब्बत है वो वालिदैन की मोहब्बत है अपनी औलाद के सिलसिले में। वालिदैन क्या है, सबसे ज्यादा अपनी औलाद से मोहब्बत करते हैं। मेरे जितने मुखातब हैं सुन रहे होंगे नौजवान और जवान, याद रखें कि आपको और हमको हमारे वालिदैन से ज्यादा हमें कोई नहीं मोहब्बत करता है इस दुनिया में, हमारे माँ और बाप से ज्यादा कोई हमें नहीं चाहता है। हो सकता है दूसरे लोग मोहब्बत करते हो, अपने मफाद के लिए मोहब्बत करते होंगे, अपने फायदे के लिए मोहब्बत कर रहे होंगे,
खुदा और रसूल और आइम्मा के बाद अगर इस दुनिया में कोई है तो वालिदैन है, जो अपने बच्चों से बगैर किसी मोहब्बत जो है वो लालच के, बगैर किसी हिर्स के मोहब्बत करते हैं। वालिदैन से ज्यादा कोई मोहब्बत करने वाला नहीं अपनी औलाद से, बेलौस मोहब्बत। किसी फायदे का तसव्वुर नहीं होता वालिदैन की नजर में, जो वालदैन मोहब्बत करते हैं बच्चों से, वो नहीं सोचते कि हमें क्या मिलने वाला अपने बच्चों से, है ना। ना करें ऐसा कि वालदैन की नाफरमानी में जो है वो क्या नाम आ जाए। पढ़ाया लिखाया वालदैन ने, पाला पोसा, खिदमत की, हादसात दुनिया से बचाया है, गर्मी सर्दी बारिश इन सबसे बचाया, खुद फाके किए, उन्होंने बच्चों की हर आरजू को पूरा किया, हजारहा तकलीफें उठाई हैं वालदैन, हजारों तकलीफें उठाई हैं वालदैन ने, सबके वालदैन ने उठाई होंगी। लेकिन जब बच्चा बड़ा हो गया, जवान हो गया, शादी हो गई तो क्या है के? एक ऐसी जो है वो जात की आमद होती है इंसानी जिंदगी में, कि जो इंसान को क्या है के उसके वालिदैन के हुकूक से बेपरवाह कर देती है, ये नहीं चाहती है कि जो है वो हमारा शौहर अपने वालिदैन की तरफ झुके, उनकी जरूरियात को पूरा करें। ना होने दें ऐसा, ना होने दें ऐसा। अभी चूंकि ये इस वक्त हमारा मौजूद बयान नहीं है, अलबत्ता इस पर बहुत देर तक बहुत ज्यादा गुफ्तगू की जा सकती है, जो आज हालात हैं, जो बीवियां आती हैं वो किस तरह से अपने शौहर को उन्हीं वालिदैन से जुदा कर देती हैं कि जिनके वजूद से इनका शौहर है, अगर वो वालिदैन ना होते तो ये शौहर ना होता, है ना। और सितम ये देखिए कि यही औरत अपने शौहर को उसके वालिदैन से जुदा करती है, लेकिन यही औरत अपने बेटे को अपने आप से जुदा करने पर आमादा नहीं होती है। बच्चा स्कूल से जरा देर हो जाए आने में उसको ये माँ जो है वो क्या है पूरा घर सर पर उठा लेती है। उसे शौहर से कहती है कि जरा देखिए बच्चे कहाँ रह गए, नहीं आए मसला, खुद जाके देखती है, बच्चे के लिए परेशान हो जाती है। ऐसे ये नहीं समझ में आता कि हम जिस बच्चे के लिए परेशान हैं, एक माँ होके जो हमारा शौहर है वो भी तो किसी का बच्चा है, जिस तरह से हमारी ममता हमारे बच्चे से जुड़ी है, इसी तरीके से हमारे शौहर से उनके वालिदैन की ममता जुड़ी हुई है, उनकी मोहब्बत भी इनसे जो है मुंसलिक है। ये कैसे हो सकता है कि एक माँ जो है वो एक ही वक्त में अपने बच्चे से बेइंतहा प्यार करे, और मसलन अपने सास ससुर की मोहब्बत जो है वो उसे अच्छी ना लगती हो अपने शौहर के प्रति, कैसे वो मुमकिन है ये। अब जो कि हमारा मौजू बयान नहीं, इसलिए इस पर हम ज्यादा गुफ्तगू भी नहीं करेंगे, लेकिन अर्ज करना था वो ये कि जो रिवायत का जो खुलासा है वो आपकी खिदमत में अर्ज करना है, और ये गुफ्तगू आखिरी है, इसके बाद खत्म दुआ। क्या साहब जो है वो हर तरह की मोहब्बत है, सभी एक दूसरे से मोहब्बत करते, बेशक करते हैं, इनमें सबसे ज्यादा अगर कोई किसी से मोहब्बत करता है, बेहतरीन मोहब्बत, मुहकम और मुस्तहकम मोहब्बत, बेलौस मोहब्बत, बगैर किसी आरजू बगैर किसी लालच और हिर्स की मोहब्बत, वो कौन सी मोहब्बत है? वालिदैन की मोहब्बत है औलाद के लिए। गौर से सुनिए हमारे नौजवान, और फिर सोचिए कि हमारा क्या फर्ज बनता है अपने खुदा के लिए। रवायत है कि अगर खुदा की मोहब्बत का वालिदैन की मोहब्बत से मुकायसा किया जाए, तकाबुल किया जाए, कंपेरिजन किया जाए, तो रवायत ये कहती है कि हजार वालिदैन मिलकर, गौर से सुनिए इस वक्त, हजार माँ बाप मिलकर
अपने फर्जंद से, अपनी औलाद से जितनी मोहब्बत करते हैं, इससे ज़्यादा खुदा अपने बंदों से करता है। सारी मखलूक़ात से मोहब्बत करता है बेशक खुदा, लेकिन इंसानों से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है। हम इंसानों से सारी मखलूक़ात में सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है। और इस सिलसिले में भी एक जुमला सुन के फिर जो है वो इंशाल्लाह खुदा हाफिज़ नासिर कैसा। वालिदैन जो है मसलन हज़ार वालिदैन जितना अपने औलाद को चाहते हैं, खुदा जो है वह हज़ार वालिदैन की मोहब्बत से भी ज़्यादा अपने बंदों को चाहता है, अपने इंसानों को चाहता है। मखलूक़ात कायनात में हम इंसानों से उससे ज़्यादा मोहब्बत करता है। आखिरी जुमला सुनिए, कहते हैं कि साहब अगर जो है वो आप मोहब्बत के 100 दर्जे करें, मोहब्बत के 100 दर्जे हों तो 99 दर्जे वो हैं, 99 दर्जे वो हैं, 99 दर्जे वो हैं कि जो खुदा की मोहब्बत के हैं बंदे की तरफ। और ये 1 दर्जा जो बच जाता है मोहब्बत खुदा का, ये दूसरी मखलूकात की तरफ है खुदा की मोहब्बत। अल्लाह अकबर। 100 दर्जे अगर किए जाएं मोहब्बत के, तो अल्लाह 99 दर्जे अपने बंदों से मोहब्बत करता है, इंसानों से। और 1 दर्जे में इंसान के अलावा जितनी मखलूकात हैं सबसे मोहब्बत करता है। सोचिए क्या हम भी अपने खुदा को रिटर्न में इतनी ही मोहब्बत देते हैं? क्या हमारी तरफ से भी अल्लाह के लिए इतना ही इश्क है? ये महीना अल्लाह का महीना है, ये महीना अल्लाह की रहमतों का महीना है बंदों के लिए। ये वो महीना है कि जिसमें इंसान क्या है, जो चाहे खुदा से मांग ले, जिद करके, नखरे करके, रो के, गड़गड़ा के, उसकी रहमत का वास्ता दे के, उसकी आजमत का वास्ता दे करके, उसके करम का वास्ता दे करके, जैसे चाहे अल्लाह से दुआएं कर सकता है और जो चाहे अल्लाह से मांग सकता है। कोताही ना करें। आज 8 माह में मुबारक रमजान हो गई है, 8 तारीखें गुजर गई हैं, 21-22 दिन और। ऐसा ना हो कि धीरे धीरे ये वक्त भी गुजर जाए और हम अपने अल्लाह की बारगाह में क्या है, जो तलब करना चाहिए तो वो तलब ना कर सकें, जो मांगना चाहिए तो वो मांग ना सकें, जो हमें हासिल करना चाहिए था वो हम हासिल ना करें। ऐसा ना हो, कोशिश करें इसी माह मुबारक रमजान में वो सब कुछ हासिल कर लें जो हमें चाहिए। वो सब मांग लीजिए कि जो अल्लाह से चाहिए, वो सब तलब कर लीजिए जो अल्लाह से चाहिए। मगफरत है वो मांग लीजिए, रहमत है वो मांग लीजिए, नेमत है वो मांग लीजिए, इताअत है वो मांग लीजिए, रजायत है वो मांग लीजिए, हिदायत है वो मांग लीजिए, रिस्क है वो मांग लीजिए, इल्म है वो मांग लीजिए, हिल्म है वो मांग लीजिए, अच्छी जिंदगी है वो मांग लीजिए, कयामत में हिसाब किताब में आसानी चाहिए वो मांग लीजिए, जन्नत चाहिए वो मांग लीजिए, दोजख से दूरी चाहिए वो मांग लीजिए, वालिदैन की इताअत के लिए मांगना है दुआ वो मांग लीजिए, अपनी तौफीकात के लिए मांगना है दुआ तो वो मांग लीजिए, हमारे खैर के लिए दुआ करनी है वो कर लीजिए। आकबत बखैरी के लिए दुआ करनी है वो कर लीजिए, अपनी बीवी बच्चों के लिए दुआ करनी है वो कर लीजिए, मोमिनीन के लिए दुआ करनी है वो कर लीजिए, जो दुआ भी मांगनी है, जो दुआ भी करनी है वो सब कर लीजिए। आसमान से इस महीने में रवायत है ना, आसमान से इस महीने में क्या रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं,
रहमतें बरस रही हैं, नेमतें मुसलसल नाजिल हो रही हैं। हर इंसान बेकदर कुव्वत और बेकदर जरूरत जितना ले सकता है वो ले ले अल्लाह से, जितना मांग सकता है वो मांग ले अल्लाह से। अल्लाह की रहमत बहाना ढूंढती है अजीजों, मेरे भाइयों, अल्लाह की रहमत बहाना ढूंढती है बंदों तक पहुंचने के लिए। हम कोशिश करें अल्लाह से जुड़ने की, अल्लाह की बारगाह तक पहुंचने की, अपने राह को गुम ना करें, अपने रास्ते को भुला ना दें, अपनी जिम्मेदारियों को फरामोश ना करें। मासूमीन अलैहिस्सलाम ने रास्ते दिखा दिए हैं, मासूमीन अलैहिस्सलाम ने तरीके बतला दिए हैं, अंदाज बता दिया, तालीम दे दी, तरीके बता दिए, जराए बता दिए, अल्फाज दे दिए मासूमीन ने, दर्द दे दिए अल्फाज में। अब इसके बाद भी अगर हम अल्लाह तक नहीं पहुंच सकते हैं, अल्लाह की बारगाह तक नहीं पहुंच सकते, तो हैफ है, अफसोस है, हजार अफसोस है। आइए दुआ करते हैं माबूद की बारगाह में, माबूद तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का, उनकी आज़मत व जलालत का वास्ता है, हमारी इन दुआओं कबूल फरमा। मेरे अल्लाह, माह मुबारक रमज़ान है, तेरी ज़ियाफ़त का महीना है माबूद, हमें ज़्यादा से ज़्यादा आमाल सालिहा की तौफीक करामत फरमा। हमारे इन आमाल को, हमारे रोज़े को, हमारी नमाज़ों को, हमारी तिलावतों को, हमारी दुआओं को, हमारी जो भी टूटी फूटी इबादतें हैं, सबको माबूद अपनी बारगाह में शरफ़ कबूलियत और अनायत फरमा। हमारे वालिदैन को ज़िंदा व सलामत रखना, जिनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए मेरे अल्लाह, उनकी मग़फ़रत फरमा, उनके दराजात को बुलंद फरमा। जो लोग कार खैर में हिस्सा ले रहे माबूद माह मुबारक रमज़ान में, उन सब के कार खैर को कबूल फरमा। मेरे माबूद अतबात आलियात रोज़ात मुक़द्दसात को महफूज फरमा, उलमा आलाम राज कराम को महफूज फरमा। मेरे अल्लाह तुझे वास्ते मोहम्मद और आले मोहम्मद का, जहाँ जहाँ भी शियान हैदर कर्रार, उनकी जान व माल व ईमान व आबरू की मुहाफ़ज़त फरमा। माबूद सारी दुनिया इस वक्त मर्ज़ मूवी में मुबतला है। मेरे माबूद हम सबको इस मोहलिक बीमारी से निजात इनायत फरमा। परवरदिगारा परचम इस्लाम को सरबुलंदी इनायत फरमा, परचम कुफ्र व शिर्क व निफाक को नाबूद फरमा, दुश्मनान दीन को नाबूद फरमा। मेरे अल्लाह दुश्मनान शियत व शरीयत को नीसो नाबूद फरमा। एक दुआ और है माबूद, हमारी कौम में जो लोग भी इख्तलाफात और इंतशारात पैदा कर रहे हैं, इन इख्तलाफात और इंतशारात पैदा करने वालों की हिदायत फरमा, और अगर हिदायत मुमकिन न हो माबूद तो इन्हें नीस्तो नाबूद फरमा दे। परवरदिगार हमारी सबसे अहम तरीन दुआ ये है, कल्बी दुआ ये, हमेशा हम ये दुआ करते माबूद हमारे ज़माने के इमाम अपनी आखिरी हुज्जत इमाम असर के ज़हूर में जाजिल फरमा, हम सब को उनके मुखलिस आवान और अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।